दोस्तों बाइक में चेन टाइट करने के बाद भी कट कट की आवाज़ आती रहती है, तो उसको किस प्रकार से सही करें वो हम आपको अभी दिखाते हैं क्या आवाज़ आ रही है, और उसको बाद उसको सही करके भी दिखाते हैं। चलो सुनते हैं आवाज़। तो इस प्रकार की आवाज़ थी दोस्तों। तो इसमें क्या दिक्कत है, इसकी चेन भी टाइट हमने कर दी है। इसमें अब थोड़ा सा यहाँ पर ऑयल लगाएंगे, उसके बाद में इसकी आवाज़ सुनेंगे कि इसमें चलो सुनते हैं इसकी आवाज़। घुमाइए। ये देखिए दोस्तों, इसमें सिर्फ थोड़ा सा ऑयल लगाने की ही कमी थी और सही हो गया।